Hello friends, welcome back to my channel Kun Joshi Biology. This is the part 3 of biomolecules. If you have not watched the part 1 and part 2 of biomolecules, please watch that and then come to this video. Hope you like it. Thank you. So next topic is nature of bond linking in a polymer. So we all know there are different types of bonds in different types of biomolecules, like as we have already studied that presence of peptide bond in proteins, as we know, is nothing but a chain of amino acids, and two amino acids are joined by peptide bond. What is peptide bond? This we have earlier discussed. Peptide bond is basically combination of carboxyl group and amino group. When these two groups combine, a water molecule is removed and there is a formation of peptide bond. So the definition of peptide bond is binding of carboxyl group and amino group, and dehydration or removal of water molecule is called a peptide bond. So proteins, which are the chain of amino acids, they are nothing but chain of peptide bonds, and peptide bonds are combination of carboxyl group and amino group, and when they combine there is a loss of H2O. Next is polysaccharide. Polysaccharide is nothing but the sugar chains, okay, or many sugars. Poly means many, saccharide means sugar. Polysaccharide is a chain of monosaccharides, and the two monosaccharides are joined by glycosidic bond. Glycosidic bond is also formed by removal of water molecule, okay. Two adjacent carbon atoms. The first carbon atom will have 3' carbon that will be connected to the subsequent or the adjacent monosaccharide on the fifth carbon atom. So the bond will be always 3' to 5' end. And when these two ends, they combine, they form a glycosidic bond, and glycosidic bond also is formed by dehydration. Though monosaccharides join honge by glycosidic bond, और जब ये दो मोनोसेक्राइड ज्वाइन होंगे तभी भी एक वाटर मॉलिक्यूल रिलीज होगा. एक कार्बन का थर्ड कार्बन अटैच करेगा और नेक्स्ट या एडजेसेंट कार्बन का फिफ्थ कार्बन अटैच करेगा. इसलिए हम हमेशा 3' टू 5' या 5' एंड 3' बाइंडिंग बोलते हैं. नेक्स्ट इज न्यूक्लियोटाइड्स. सो पॉली न्यूक्लियोटाइड्स वेर देर इज डीएनए एंड आरएनए. पॉली न्यूक्लियोटाइड्स, बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड्स हैं. जब एक न्यूक्लियोटाइड दूसरे न्यूक्लियोटाइड से ज्वाइन होता है, द फॉस्फेट ग्रुप एंड द हाइड्रोक्सिल ग्रुप कंबाइन टुगेदर. द फॉस्फेट एंड द हाइड्रोक्सिल ग्रुप आर कंबाइन टुगेदर एंड दे आर फॉर्म बाय एस्टर बॉन्ड. दे आर फॉर्म बाय एस्टर बॉन्ड एंड बिकॉज देर आर टू एस्टर बॉन्ड्स, सब्सिक्वेंट एस्टर बॉन्ड्स, सो देर विल बी वन एस्टर बॉन्ड हियर, वन एस्टर बॉन्ड हियर इफ इट इज अ डीएनए. सो इट इज कॉल्ड फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड. Okay, one ester bond on each side of a polynucleotide. So two ester bonds will have phosphodiester bond. The diagrams and everything will do in the next slide. So let's continue with nature of bond linking in a polymer. As told earlier, two nucleotides are joined by phosphodiester bond. One 3' carbon and one 5' carbon. Okay. So here I have tried to draw a diagram about the same. Please spare my diagrams, I am not that good with diagrams. So two nucleotides have phosphodiester bond, pentose sugar and phosphate group. Pentose sugar, 5 carbon sugar and phosphate group. So this bond, as I have mentioned here, pentose sugar and phosphate group, they have glycosidic bond. And the two nitrogen bases, that is thymine, adenine here, guanine, cytosine here, they have hydrogen bonds. So this is the bonding. Please take a screenshot and please remember all this, that two nucleotides are joined by phosphodiester bond, pentose sugar and phosphate group, 5 carbon sugar and a phosphate group is joined by glycosidic bond, and two nitrogen bases are joined by hydrogen bonds, A double bond T and C triple bond G. हमें याद रखना है ये सारे बॉन्ड्स के बारे में. ये मोस्ट लाइकली क्वेश्चंस में से है. लेट्स सी द 3' एंड द 5' कार्बन थिंग. ओके, सो दिस विल बी, इफ आई कंसीडर फ्रॉम हियर, 1 2
3, 4, and 5. This is the fifth carbon. 1, 2, 3, 4, 5. So 3' and 5' carbon. This is the fifth carbon. So 3' and 5' carbon, and this will always be antiparallel. So if you see, this oxygen is going upwards. Here the oxygen is going downwards. The reason we say that in DNA the direction is 3' to 5' and the direction is 5' to 3', that is because of this running of chains. So here the direction will be from 3' to 5', here it will be 5' to 3'. Okay, so this will be 1, this will be 2, this will be 3, this will be 4th carbon, this will be the 5th carbon. So similarly, 3' and 5' carbon, two nucleotides will have phosphodiester bond, pentose sugar and phosphate group. This pentose sugar and the phosphate group will have glycosidic bond, and the two nitrogen bases will have hydrogen bonds. If it is A, it will A and T, it will have two bonds. If it is C and G, it will have three bonds. In the case of RNA, this T will be replaced by U. Okay, now this is the Watson and Crick model. Watson and Crick model of DNA. This has many features. I have tried to draw a rough diagram of DNA. This is how the DNA should look. Okay, so DNA is antiparallel, as I have already told. So there are two strands. One will run from 3' to 5'. One will run from, this will run antiparallelly, 3' to 5'. Okay, and it will have alternate major and minor groups. So if you see this part, this has more depth. So this is called as major groove. This is minor groove. Okay, so that is major and minor grooves. Major and minor grooves, the terms are not used in NCERT books, but you will find those terms in many other state board books. So ye Watson and Crick ka hua diya hua model hai. Isme do antiparallel strands hai. A T ke saath bind karta hai, C G ke saath bind karta hai, and number of purine is always equal to number of pyrimidine. Matlab jitne purine honge utne hi pyrimidine honge. Purine aur pyrimidine ka number same hota hai. And purine always binds with pyrimidine. इसमें confused नहीं होना है आपको. A bind करेगा T के साथ, C bind करेगा G के साथ. But the total number A plus G will be equal to C plus T in DNA. Right now we are just talking about DNA. Let's see. Let's look at the dimensions. The dimension, the diameter will be 20 Armstrong unit. Diameter is always constant because a purine will always bind to pyrimidine. सो एक बार जो डबल रिंग स्ट्रक्चर होगा, दूसरे साइड सिंगल रिंग स्ट्रक्चर होगा, तो जो डायमीटर होगा या जो दोनों के बीच का डिस्टेंस होगा वो हमेशा सेम रहेगा, बिकॉज देयर विल बी अ डबल साइक्लिक नाइट्रोजन बेस ऑन वन एंड एंड अ सिंगल साइक्लिक और मोनोसाइक्लिक नाइट्रोजन बेस ऑन द अदर एंड. सो ऑलवेज देयर विल बी आइदर टू रिंग स्ट्रक्चर ऑन लेफ्ट, सो द राइट साइड विल हैव ओनली सिंगल रिंग स्ट्रक्चर और वाइस वर्सा. सो द डायमीटर विल ऑलवेज रिमेन कॉन्स्टेंट. Okay, if diameter is 20 Armstrong unit, radius is half of it, that is 10 Armstrong unit. Deflection angle, what do you mean by deflection angle? Imagine this is a stair. ये सीढ़ियां हैं, ठीक है, जैसे water tank की जो stairs होते हैं वो किस तरह से spirally, helically ऊपर चढ़ती है, उसी तरह से these are steps. So the distance between two steps, दो steps के बीच का जो distance होगा, that distance is 3.4 Armstrong units, and the angle, the deflection angle. So imagine this is one stair and this is the other stair. So the angle between them, okay, the angle between them, and then the stairs will keep on rotating itself. So the angle of the two bonds will be 36 degrees. And in one spiral, we have 10 nucleotides. In one spiral, we have 10 nucleotides. So the total turn or the entire turn, that is from year to year, this will have 5 nucleotides, this will have 5 nucleotides. Okay, so total 10. So year between these two, the deflection angle will be 36. So if I take the entire turn or one spiral is 10 nucleotide bases, that will be 360 degree, because between the two rungs, the deflection angle is 36 degrees. So if I take 36 degrees 10 times, it will be 360 degrees.
and the distance between the two is 3.4 angstrom unit. So similarly, if you multiply it by 10, the distance between one spiral or the length of one spiral or one turn will be 34 angstrom units. Please remember this dimensions. I have remembered it in angstrom units. You can just convert this into nanometers. So if you convert it into nanometers, you will have to add point everywhere. So 34 angstrom unit will become 3.4 angstrom unit. 3.4 angstrom unit will become 0.34 nanometers. That is how you will convert it. But what I would suggest is, aap koi bhi ek hi unit mein usko yaad rakhe aur sari cheeze fir wahi unit mein yaad rakhe, then whatever might come in your exam, you just need to convert those unit into the other terms. This is one of the most important topics. If you see the Maharashtra State Board book, you will find this diagram and all the structures and everything in the gene part in 12th, in class 12. Here I have tried to draw the diagram of DNA. The diagram is not so good, but I hope you understand this. Remember the dimensions, and number of purine is always equal to number of pyrimidine. So if I have 20 adenine, okay, that does not mean I will have 20 guanine. The addition will be equal to the addition. So in total, imagine if I have 100 nitrogen bases. I have 100 nitrogen bases, out of which 50 will be purine and 50 will be pyrimidine. Now that 50 can be 10, 40, 20, 30 or 25, 25. That does not matter. But the total of purine should be equal to the total of pyrimidine. So as I took the example of 100 nitrogen bases, agar 100 nitrogen bases hai mere paas, to usme se 50 honge purine ke, 50 honge pyrimidine ke. Ab wo purine mein 20 aur 30 ya 30 aur 20, 25, 25, 10, 40 kuch bhi ho sakta hai. But the addition should be equal to the addition. I hope this is clear. And this model was given by Watson and Crick, anti-parallel strands, 3-5-. 3-5- kya hota hai? That we have already learnt earlier, and these are the dimensions. Next topic is dynamic state of body, that is the concept of metabolism. And isi ke andar hum uske baad wale do topics, that is metabolic basis of for living and the living state system, ye hum yahan par cover karne wale hain. What do you mean by the word dynamic? The word dynamic means a process which looks stationary, but it is actually a continuous process. A process which looks stationary, but it is actually a continuous process. It is like ki koi aisa process hai jo aapko lagta hai ki wo stationary hai, kuch activity nahi ho raha hai, but wo actually a continuous process hai, and that gives you that notion कि वो प्रोसेस रुका हुआ है. इसका अगर मैं एग्जांपल दूं तो इमेजिन करो, आपने एक बकेट रखा है पानी से भरने के लिए, नल चालू किया है, बकेट में पानी भर रहे हो और बकेट पूरा भर चुका है. एंड एट दिस स्टेज यू मेक अ होल एट द बॉटम ऑफ द बकेट, एंड नाउ वो होल में से वही रेट से पानी आ रहा है जो रेट से नल में से बकेट में आ रहा था. तो जितना पानी बकेट में नया आ रहा है, उतना ही पानी बकेट के होल से बाहर जा रहा है. सो व्हेन आई लुक एट दैट बकेट, पानी का लेवल विल ऑलवेज बी द सेम, बिकॉज द इनकमिंग वाटर इज इक्वल टू द आउटगोइंग वाटर. तो इस तरह के सिस्टम को हम डायनामिक बोलते हैं. अच्छा, तो हमने डायनामिक स्टेट ऑफ बॉडी में मेटाबॉलिज्म क्यों लिखा है? मेटाबॉलिज्म हमने इसलिए लिखा है क्योंकि मेटाबॉलिज्म में दो चीजें होती है, कैटाबॉलिज्म एंड एनाबॉलिज्म. मेटाबॉलिज्म हैज कैटाबॉलिज्म एंड एनाबॉलिज्म. So all the two things, they keep going hand in hand. मतलब कुछ चीजें बन रही होंगी, कुछ चीजें टूट रही होंगी. अगेन, बायोमोलिक्यूल्स जो फॉर्म होते हैं उसका एक आउटपुट होता है या उसका एक पर्टिकुलर टर्नओवर होता है. जितने सारे बायोमोलिक्यूल्स हमारे बॉडी में बन रहे हैं, इट विल हैव अ सर्टन कॉन्सेंट्रेशन और इट विल हैव अ सर्टन काइंड ऑफ अमाउंट. सो टू मेजर दैट amount of biomolecules, you have to measure that concentration of biomolecules, we either use moles per cell or we use moles per liter. Ye please yaad rakhiye, ye questions pooch sakte hai, because this kind of things are quite hidden in your book, so you are quite likely to skip all those parts. So I've tried to cover all those paragraphs or all those topics here.
कॉन्सेंट्रेशन ऑफ बायोमोलिक्यूल्स को मेजर करने के लिए वी यूज मोल्स पर सेल्स और मोल्स पर लीटर। मेटाबॉलिज्म में दो चीजें आती है, कैटाबॉलिज्म एंड एनाबॉलिज्म। कैटाबॉलिज्म का मतलब होता है चीजों को तोड़ना या ब्रेकिंग अप ऑफ सब्सटेंसेस, वेर एज एनाबॉलिज्म का मतलब होता है मेकिंग और सिंथेसाइजिंग ऑफ सब्सटेंसेस। अगर मैं सिंपल बोलूँ तो कैटाबॉलिज्म हम बोल सकते हैं कि रेस्पिरेशन वाला जो प्रोसेस है, दैट इज ग्लूकोज से एनर्जी मिलने वाला जो प्रोसेस है, दैट इज कैटाबॉलिक प्रोसेस। वेर एज फोटोसिंथेसिस या मेकिंग अप ऑफ सब्सटेंसेस, सनलाइट, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर से खाना बनाने वाला प्रोसेस इज फोटोसिंथेसिस बिकॉज इट इज अ मेकिंग प्रोसेस। बट वेन वी स्टडी दोज प्रोसेसेस इन डिटेल, वी नो दैट ये कंप्लीटली कैटाबॉलिक नहीं है, ना ही ये कंप्लीटली एनाबॉलिक है। एवरी प्रोसेस विल हैव सम थिंग्स विच आर कैटाबॉलिक, सम थिंग्स विच आर एनाबॉलिक, बट ओवरऑल आई कैन से रेस्पिरेशन एज अ वर्ड इक्वेशन इट इज कैटाबॉलिक एंड फोटोसिंथेसिस। इन वन स्टेटमेंट आई कैन से इट इज अ एनाबॉलिक रिएक्शन। बट रेस्पिरेशन में भी बहुत सारे स्टेप्स है, वहां पर भी अलग अलग टाइम पे अलग अलग मॉलिक्यूल्स बनेंगे, अलग अलग प्रोडक्ट्स बनेंगे, वो कहीं और यूज होंगे। तो बहुत सारे मेटाबॉलिक रिएक्शन जो है वो एक दूसरे को कंबाइन होते हैं या क्रॉसलिंक होते हैं। जैसे पाइरुवेट, पाइरुवेट रेस्पिरेशन में भी हमने पढ़ा है, पाइरुवेट हमने फोटोसिंथेसिस में भी पढ़ा है। मैलेट हो गया या ऑक्सेलो एसिटेट हो गया, ये सारे जो कंपाउंड्स है ये बहुत सारे प्रोसेस में काम आते हैं। सो इनसाइड आवर बॉडी इन द मेटाबॉलिक पूल देर इज अ क्रिस क्रॉस और अ ट्रैफिक जंक्शन ऑफ ऑल दिस काइंड ऑफ बायोमोलिक्यूल्स। दे कैन गो फ्रॉम वन साइकिल टू अनदर साइकिल, आइदर दे विल बी अ पार्ट ऑफ मेटाबॉल, आइदर दे विल बी अ पार्ट ऑफ कैटाबॉलिज्म और दे विल बी अ पार्ट ऑफ मेटाबॉलिज्म। जैसे अगर मैं रेस्पिरेशन के बारे में बात करूं तो रेस्पिरेशन आइडियली शुड बी कैटाबॉलिक, बट रेस्पिरेशन के जो बाय प्रोडक्ट्स हैं उनसे नए नए सब्सटेंसेस फॉर्म होते हैं। सो आई कैन से रेस्पिरेशन के जो प्रोडक्ट्स हैं दे आर अ रॉ मटेरियल फॉर एनाबॉलिक रिएक्शन बिकॉज द प्रोडक्ट्स ऑफ रेस्पिरेशन विल कंबाइन टू गिव मी एनाबॉलिक रिएक्शंस। सो ऑल दिस थिंग्स आर इंटररिलेटेड, इन जनरल वी से इट एज मेटाबॉलिज्म। ओके, एंड एक और टर्म जो तुमको याद रखना है, जितने भी मेटाबॉलिक रिएक्शन हो, बी इट एनी फिजिकल प्रोसेस, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड का मिक्स होना या डिजोल्व होना वाटर में, ऐसे सिंपल फिजिकल रिएक्शंस भी हमारे बॉडी में होते हैं तो दे आर ऑल कैटलाइज्ड। ओके, आई गिव यू एन एग्जांपल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड मिक्सिंग इन वाटर। दिस इज अ बेसिक सिंपल फिजिकल प्रोसेस, बट दैट सिंपल प्रोसेस इज ऑल्सो कैटलाइज्ड इन अ बॉडी। Every metabolic reaction will have some kind of catalyst or some kind of enzyme or some kind of chemical which assists the reaction. Then the metabolic basis of living, as I told earlier, there are either catabolic pathways or anabolic pathways. Catabolic pathways will break down substances, as in case of respiration you will study how there are different kinds of reaction which break down substances in the presence or absence of oxygen. अगर oxygen होता है तो वो pyruvate में convert होता है, अगर oxygen नहीं है तो वो lactic acid में convert होगा, या fermentation वाला concept हम पढ़ेंगे। But overall end में हमारा काम है energy मिलना, that is ATP मिलना। ATP is nothing but adenosine triphosphate. Now ATP is the एनर्जी करेंसी ऑफ ऑल द लिविंग ऑर्गेनिज्म। एटीपी के वजह से जितने भी ऑर्गेनिज्म है वो सारे के सारे ऑर्गेनिज्म एटीपी यूज करते हैं एज अ फॉर्म ऑफ एनर्जी। सो एटीपी इज द एनर्जी करेंसी। सो फॉर एनी ऑस्मोटिक प्रोसेस, एनी मैकेनिकल वर्क, एनी बायोसिंथेटिक वर्क और एनी काइंड ऑफ एनर्जी विच इज रिक्वायर्ड इन आर बॉडी to perform any kind of a chemical reaction, we require adenosine triphosphate. तो adenosine triphosphate use up होगा और तब जाके वो process continue होगा। तो metabolic basis for living में हम ये पढ़ते हैं कि जितने भी सारे processes हैं हमारे body में वो either catabolic है या anabolic है, and सारे processes में we require ATP which is also called as the energy currency of the living system. जो तुम्हारा टॉपिक 9.11 है द लिविंग स्टेट, उसमें एक स्टेटमेंट काफी इंपॉर्टेंट है विच इज वेरी इंपॉर्टेंट, दैट लिविंग स्टेट इज नॉन इक्विलिब्रियम स्टेडी स्टेट। नाउ व्हाट डू यू मीन बाय द स्टेटमेंट? वी हैव ऑलवेज स्टडीड, हमने हमेशा पढ़ा कि जब इक्विलिब्रियम होता है तभी कोई भी सिस्टम स्टेडी हो जाता है।
But that is not the case for living organism या living beings. The problem is, अच्छा equilibrium क्या होता है? Equilibrium में जितने reactants हैं उतने ही products होंगे. Because जितना forward reaction हो रहा है उतना ही backward reaction होगा. जितने reactants products बनने हैं बन रहे हैं वही time पे उतने ही products से reactants बनेंगे. तो basically जो system है वो steady हो जाता है, वो कहीं move नहीं करता है. तो अगर ऐसा हो गया हमारे living body में तो कोई भी रिएक्शंस पॉसिबल ही नहीं होंगे एंड वी नीड सर्टेन काइंड ऑफ रिएक्शन. जैसे मैं एक सिंपल एग्जांपल देता हूं ग्लूकोज लेवल का. अगर हमारे बॉडी में ग्लूकोज का लेवल कम है सो देयर इज अ फिक्स्ड लेवल ऑफ ग्लूकोज दैट वी नीड टू मेंटेन इन आवर ब्लड. ओके सो इट इज अबाउट 4.2 मिलीमोलर पर लीटर टू अबाउट 6.1 मिलीमोलर पर लीटर. दिस इज द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ग्लूकोज अ हेल्दी इंडिविजुअल शुड हैव. अगर इससे कम होगा तो कोई दूसरा हार्मोन ग्लाइकोजन को तोड़ के ग्लूकोज बनाएगा. अगर इससे ज्यादा है तो इंसुलिन काम करेगा और वो उसको वापस ग्लाइकोजन में स्टोर करने की मदद करेगा. तो इस तरह से हमारा बॉडी चाहता है कि हम एक ऑप्टिमम लेवल या एक हम वी मेंटेन एन होम्योस्टेसिस. ओके अगर आपने एक्सक्रीशन ऑस्मोरेगुलेशन पढ़ा है तो उसमें भी हम देखते हैं कि वाटर रीअब्सॉर्ब करता है बॉडी जब बॉडी में पानी की कमी होता है कमी होती है. तो ऑल दिस रिएक्शंस दे टेक प्लेस बिकॉज देयर इज अ नॉन इक्विलिब्रियम. अगर वो इक्विलिब्रियम होता तो कोई रिएक्शन ही नहीं होते एंड देन आवर बॉडी विल जस्ट बी स्टैग्नेंट. इट वॉन्ट परफॉर्म एनी काइंड ऑफ वर्क सो इट विल नॉट रिमेन स्टेडी. सो प्लीज रिमेंबर फॉर एनी लिविंग स्टेट नॉन इक्विलिब्रियम स्टेट. नॉन इक्विलिब्रियम मतलब जब भी प्रोडक्ट्स और रिएक्टेंट सेम नहीं है. हमेशा नॉन इक्विलिब्रियम होगा तो ही बॉडी स्टेडी स्टेट में होगा. क्यों स्टेडी स्टेट में होगा? अगर इक्विलिब्रियम में आ गया तो कुछ नया चीज फॉर्म ही नहीं होगा ना ही कुछ पुराना चीज यूटिलाइज होगा, जिसकी वजह से हमारा बॉडी जो है वो स्टेबिलिटी लूज कर देगा. एंड वी ऑलवेज रिक्वायर दैट स्टेडी स्टेट और द ऑप्टिमम वैल्यू जो हमारे बॉडी में होनी चाहिए कुछ कुछ चीजों की, वो ऑप्टिमम वैल्यू मेंटेन करने के लिए हमें हमेशा नॉन इक्विलिब्रियम स्टेट में रहना पड़ता है. सो प्लीज रिमेंबर लिविंग स्टेट इज only steady when it is in the non-equilibrium state. The next topic is enzymes. Enzymes इस chapter का सबसे major important topic में से है. अच्छा enzymes क्या होते हैं? Enzymes are nothing but proteins. जितने भी enzyme हैं mostly all the enzymes present in our body are proteins. Except ribozymes. Ribozymes are special kind of enzymes which are not proteins. They are actually nucleic acid. Please yaad rakhna, ribozymes are not proteins but they are enzymes which are nucleic acids. Ye question bahut sare state ke CET vagera mein pooch chuke hain. In fact ye question quite a few years pehle NEET mein bhi math column mein tha. वेर यू नीड टू मैच वेर राइबोजाइम था और एक जगह पर न्यूक्लिक एसिड दिए गए थे. ओके लाइक प्रोटीन्स एंजाइम ऑल्सो हैव प्राइमरी सेकेंडरी एंड टर्शरी स्ट्रक्चर बिकॉज एंजाइम्स आर मेड अप ऑफ प्रोटीन. तो हमने प्रोटीन्स वाले पार्ट में देखा है. अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले वो देख लीजिए. हमने वहां पर प्रोटीन स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ा है कि प्राइमरी स्ट्रक्चर सेकेंडरी स्ट्रक्चर टर्शरी स्ट्रक्चर क्या होते हैं. एंजाइम्स ऑल्सो हैव दैट काइंड ऑफ प्राइमरी सेकेंडरी और टर्शरी स्ट्रक्चर. ओके enzymes have a particular site called as active site. It is basically a gap or crevice where the substrate attaches. So imagine this is the enzyme. So wo enzyme ke paas yahan par ek cavity hoga jahan par acche se substrate join kar sakta hai. Aur ye jo join karega this will be enzyme substrate complex. Okay? The reason ye active site isko bolte hai because ye active site ke wajah se hi एंजाइम और सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स फॉर्म होगा और मेरा रिएक्शन आगे कैरी फॉरवर्ड होगा. इफ द सबस्ट्रेट इज ऑफ डिफरेंट शेप सो देर वोंट बी एनी बाइंडिंग. द रीजन एंजाइम एंड सबस्ट्रेट आर सो स्पेसिफिक बिकॉज ऑफ देयर एक्टिव साइट. अगर एक्टिव साइट सेम है ओके सेम एज इन कॉम्प्लीमेंट्री है तो ही बाइंडिंग पॉसिबल होगा. अगर कॉम्प्लीमेंट्री नहीं है, अगर एंजाइम का एक्टिव साइट कुछ अलग अलग शेप का है तो फिर बाइंडिंग पॉसिबल नहीं होगा. Every enzyme will have a particular active site depending upon the structure of the substrate. This two will bind and they will form a enzyme substrate complex. और ये enzyme substrate complex ही है जो substrate को products में create करता है.
या सबस्ट्रेट को प्रोडक्ट्स में फॉर्म करता है। एक बात याद रखिए, जब भी हम केमिकल रिएक्शन के बारे में बात करते हैं तभी हम यूज करते हैं द वर्ड रिएक्टेंट। वेन एवर वी यूज एंजाइम वी यूज द वर्ड सबस्ट्रेट। तो एक्टिव साइट इज द पार्ट ऑन द एंजाइम विच हैज अ सर्वाइस, ओके, जहां पर एक गैप या कैविटी होता है वेर माई सबस्ट्रेट कैन बाइंड, एंड दिस सबस्ट्रेट बाइंडिंग साइट इज कॉल्ड एक्टिव एक्टिव साइट ऑफ द एंजाइम। और यही कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रक्चर्स की वजह से एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्सेस आर सो यूनिक एंड दे आर सो स्पेसिफिक। बट एंजाइम्स आर कैटेलिटिक, एज वी ऑल नो, एंजाइम्स के पास कैटेलिटिक प्रॉपर्टीज होती है, विच मीन्स वो कोई भी रेट ऑफ रिएक्शन को फास्टर या स्लोअर करवा सकते हैं। यूजुअली हम पॉजिटिव एंजाइम्स या पॉजिटिव कैटलिस्ट के बारे में बात करते हैं, वो रिएक्शन जो वो कैटलिस्ट जो रिएक्शन का स्पीड बढ़ाते हैं, ओके। बट द डिफरेंस बिटवीन द इनऑर्गेनिक कैटलिस्ट एंड अवर बायोमोलिक्यूल्स वाले एंजाइम्स आर एंजाइम्स कैन नॉट वर्क इन हाई प्रेशर एंड हाई टेम्परेचर, दैट इज अबव 40 डिग्रीज। एंजाइम्स जो है वो अपना स्ट्रक्चर तोड़ देते हैं, जैसे प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी स्ट्रक्चर होता है, बिकॉज दे आर मेड अप ऑफ प्रोटीन्स। तो उनके जो स्ट्रक्चर होंगे अबाव अ सर्टन डिग्रीज ऑफ सेल्सियस दे विल गेट डी नेचर, और उनका स्ट्रक्चर कोलैप्स हो जाएगा एंड देन दे कांट वॉक। सिंपल सी बात है, हम प्रोटीन्स की स्ट्रक्चर के बारे में बात करते हैं। जब हम एग ब्रेक करते हैं पैन पे, ओके, एग हैज प्रोटीन राइट। तो जब हम एग ब्रेक करते हैं और मुझे ऑमलेट बनाना है, बट इफ द टेम्परेचर इज टू मच एंड इफ आई एम नॉट एबल टू फ्लिप इट प्रॉपरली एंड वो ज्यादा टाइम तक हीट हो गया, तो उसका स्ट्रक्चर चेंज हो जाता है एंड देन इट बिकम्स अ स्क्रैम्बल्ड एग और इट बिकम्स अ भुर्जी। सो जो डिफरेंस इन टेम्परेचर है दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू मेंटेन द स्ट्रक्चर ऑफ एनी काइंड ऑफ प्रोटीन। सो बिकॉज एंजाइम्स आर मेड अप ऑफ प्रोटीन दे विल नॉट वर्क अबाउ अ सर्टन टेम्परेचर एक्सेप्ट द एंजाइम विच वी आइसोलेट फ्रॉम सल्फर बैक्टीरिया। सल्फर बैक्टीरिया बेसिकली बैक्टीरिया जो जियो थर्मल वेंट्स में होते हैं। जियो थर्मल वेंट्स में कुछ स्पेशल टाइप के बैक्टीरिया होते हैं जो अर्थ में से जो कुछ कुंड होते हैं, गर्म पानी के कुंड जिसे हम बोलते हैं नॉर्मल लैंग्वेज में, वहां से जो बैक्टीरिया आइसोलेट किए जाते हैं दे आर कॉल्ड सल्फर बैक्टीरिया। दे आर कॉल्ड थर्मोफिलिक बैक्टीरिया। द वर्ड थर्मो मीन्स हाई टेम्परेचर, फिलिक मीन्स लविंग। देर आर सम ऑर्गेनिजम्स विच आर थर्मोलबाइल। थर्मोलबाइल बैक्टीरिया वो होते हैं जो हाई टेम्परेचर को रसिस्ट कर सकते हैं, मतलब वो हाई टेम्परेचर में अपने आप को सर्वाइव रख सकते हैं, वो सहन कर सकते हैं हाई टेम्परेचर। वेर एज सम बैक्टीरिया लाइक सल्फर बैक्टीरिया दे लव हाई टेम्परेचर एंड दे विल स्टे ओनली अंडर हाई टेम्परेचर कंडीशन। उसमें से एक एंजाइम हम आइसोलेट करते हैं दैट इज टैक पॉलीमरेज एंजाइम, जो हम पीसीआर रिएक्शंस में यूज करते हैं, जो आप आगे आने वाले चैप्टर्स में पढ़ोगे। पीसीआर क्या होता है, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, या पीसीआर में हम ये थर्मोफिलिक बैक्टीरिया से जो निकले हुए एंजाइम्स है पॉलीमरेज एंजाइम, वो हम यूज करते हैं। दिस एंजाइम बिकॉज दे लिव एट हाई टेम्परेचर कंडीशन, बॉइलिंग वाटर में भी वो जिंदा रहते हैं। सो दिस एंजाइम्स कैन बी एक्टिव टिल अबाउट 80 to 90 degrees Celsius। एंड जो टैक पॉलीमरेज का मैंने बात किया दैट दैट इज यूजफुल एट अबाउट 94 डिग्री सेल्सियस, विच मीन्स एंजाइम्स हाई टेम्परेचर नहीं रेसिस्ट कर सकते अनलेस दे आर आइसोलेटेड फ्रॉम सल्फर बैक्टीरिया दैट इज थर्मोफिलिक बैक्टीरिया। लेट्स सी केमिकल रिएक्शंस नाउ। सो फिजिकल प्रोसेस और केमिकल प्रोसेस ये हमने स्कूल में साइंस में पढ़ा था। फिजिकल प्रोसेस इज बेसिकली चेंज ऑफ फिजिकल स्टेट, ओके, और ब्रेकिंग ऑफ बॉन्ड्स। बट वही प्रोसेस अगर केमिकल प्रोसेस बनेगा तो ब्रेकिंग ऑफ बॉन्ड्स के साथ साथ उसमें न्यू बॉन्ड्स फॉर्म होंगे। बेसिकली यहां पर यह बताया गया है, एक रिएक्शन दिया है हमारे पास, बेरियम हाइड्रोक्साइड प्लस सल्फ्यूरिक एसिड गिव्स मी बेरियम सल्फेट प्लस वॉटर। तो बेरियम और हाइड्रोक्साइड के बॉन्ड्स टूटेंगे, हाइड्रोजन और सल्फेट के बॉन्ड्स टूटेंगे, बेरियम के साथ सल्फेट जुड़ेगा, ओके, बेरियम विल रिप्लेस हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन और हाइड्रोक्सिल का बॉन्ड फॉर्म होगा और वॉटर बनेगा। सो बेसिकली ओल्ड बॉन्ड्स, बेरियम और हाइड्रोक्साइड्स के बॉन्ड टूटे, हाइड्रोजन और सल्फेट के बॉन्ड्स टूटे, बेरियम और सल्फेट के बॉन्ड्स फॉर्म हुए एंड वाटर मॉलिक्यूल फॉर्म हुआ बाय
hydrogen and hydroxyl group. So physical process will have only breaking of bonds, whereas the chemical process will have breaking of bonds and formation of new bonds. Reactants से प्रोडक्ट्स बनने का एक सिंपल स्टडी है. ओके, रिएक्टेंट्स में पुराने बॉन्ड होते हैं, उनको एक पर्टिकुलर एनर्जी मिलेगा, दैट इज कॉल्ड एक्टिवेशन एनर्जी. आफ्टर अटेनिंग दैट एक्टिवेशन एनर्जी दे विल ब्रेक अप, उनके बॉन्ड्स टूटेंगे एंड दे विल फॉर्म न्यू बॉन्ड्स. और जब वो बॉन्ड टूटेगा और वो जो नए बॉन्ड्स फॉर्म होंगे, तभी हम बोलेंगे कि रिएक्टेंट्स से प्रोडक्ट्स फॉर्म हुए हैं. ओके, सो फॉर फॉर्मेशन ऑफ न्यू बॉन्ड्स, ब्रेकिंग अप ऑफ ओल्ड बॉन्ड इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, ब्रेकिंग अप ऑफ ओल्ड बॉन्ड्स होंगे रिएक्टेंट्स में, फॉर्मेशन ऑफ न्यू बॉन्ड से बनेगा हमारा प्रोडक्ट. एंड हम उसी को रेट, अगर मुझे कैलकुलेट करना है कि व्हाट इज द रेट ऑफ रिएक्शन, रेट इज नथिंग बट द अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट्स ऑब्टेन्ड इन पर यूनिट टाइम, कितने टाइम में कितने प्रोडक्ट्स मिले हैं, उसको हम बोलेंगे रेट ऑफ अ रिएक्शन. दैट इज डेल्टा पी, पी स्टैंड्स फॉर प्रोडक्ट्स अपॉन डेल्टा टी, दैट इज द टाइम टेकन टू गेट दैट मच प्रोडक्ट्स, दैट इज द रेट ऑफ अ केमिकल रिएक्शन. लेट्स टॉक मोर अबाउट रेट ऑफ रिएक्शन. रेट ऑफ रिएक्शन जैसे हमने देखा था, रेट ऑफ रिएक्शन इज नथिंग बट अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट्स फॉर्म पर यूनिट टाइम. सो रेट वॉज डेल्टा पी बाई डेल्टा टी. अगर हमें डायरेक्शन पता है कि किस डायरेक्शन में रिएक्शन जा रहा है, आइदर वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है, विच मीन्स रिएक्टेंट से प्रोडक्ट्स बन रहे हैं या प्रोडक्ट से रिएक्टेंट्स बन रहे हैं, तो हम रेट को वेलोसिटी बोल सकते हैं इफ वी नो द डायरेक्शन ऑफ रिएक्शन. ओके, एक बेसिक फंडामेंटल है, रेट इज हाईली इन्फ्लुएंस्ड बाय टेम्परेचर. ओके, जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो टेम्परेचर के ऊपर बहुत ज्यादा डिपेंड होता है या बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस हो जाता है. अप्रोक्सीमेटली 10 डिग्री चेंज इन टेम्परेचर ऑन आइदर साइड डिक्रीजेस और डबल्स द रेट ऑफ रिएक्शन. अगर मैं 10 डिग्रीज चेंज करूं तो ये, अगर मैं 10 डिग्रीज बढ़ा दूं तो रेट ऑफ रिएक्शन डबल हो जाएगा, अगर मैं 10 डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर घटा दूं तो रेट ऑफ रिएक्शन हाफ हो जाएगा. तो जैसे हम यहां पे देखते हैं, इफ ए एंड बी आर टू रिएक्टेंट्स, वो 20 डिग्री सेल्सियस पे है इनिशियली, उनको 10 मिनट्स लगता है प्रोडक्ट सी देने के लिए. केस वन, व्हेन आई इंक्रीज द टेम्परेचर 20 से मैंने किया 30 डिग्री सेल्सियस, तो ए प्लस बी एट 30 डिग्री सेल्सियस विल गिव मी सी इन 5 मिनट्स. मतलब रेट डबल हो गया. रेट डबल क्यों हुआ? क्योंकि टाइम हाफ हो चुका है. टाइम हाफ हो गया मतलब रेट डबल हुआ है. मैं मैग्नीट्यूड भी बढ़ा सकता हूं बट यहां पर मैं टाइम कम करूंगा, बिकॉज आई वॉन्ट टू इंक्रीज द रेट, द टाइम विल बिकम लेस. सो एट 20 डिग्रीज सी बनने के लिए 10 मिनट्स लगते थे, वही 5 मिनट्स लगेंगे इफ आई इंक्रीज द टेम्परेचर बाय 10 डिग्री सेल्सियस. सो ए प्लस बी एट 30 डिग्री सेल्सियस विल गिव मी प्रोडक्ट सी विद इन 5 मिनट्स इफ आई डिक्रीज दिस टेम्परेचर बाय 10 डिग्री सेल्सियस. नाउ व्हाट विल हैपन, ए प्लस बी एट 10 डिग्री सेल्सियस विल गिव मी प्रोडक्ट सी बट इट विल टेक 20 मिनट्स, विच मीन्स जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो हाफ हो गया है. तो हम एक कॉन्स्टेंट रूल याद रखना है कि 10 डिग्री चेंज किया हमने टेम्परेचर, अगर टेम्परेचर बढ़ाया है तो रेट भी बढ़ेगा, रेट डबल होगा. अगर मैंने 10 डिग्री टेम्परेचर कम किया है तो रेट क्या हो जाएगा? हाफ हो जाएगा. रेट बढ़ाने के लिए या तो आप टाइम को कम कीजिए या तो आप अमाउंट बढ़ा सकते हैं. यहां पर मैंने टाइम कम किया है, तो इनिशियली 10 मिनट्स था, तो टेम्परेचर बढ़ाने से रेट डबल हो गया, तो 10 मिनट्स का 5 मिनट्स हो गया. 10 डिग्रीज कम करने से रेट जो है वो हाफ हो गया, तो टाइम 20 मिनट्स हो गया. आई होप दिस इज क्लियर. केमिकल रिएक्शंस, यहां पर हम एग्जांपल लेंगे कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर का. कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर, ये सॉर्ट ऑफ इक्विलिब्रियम रिएक्शन है बट द रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन इज मोर. ओके, कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर गिव्स यू कार्बोनिक एसिड. कार्बोनिक एसिड इज H2CO3. यहां पर एंजाइम यूज होता है, दैट इज कार्बोनिक एनहाइड्रेस. द एंजाइम कार्बोनिक एनहाइड्रेस. नॉर्मली ये एक फिजिकल प्रोसेस भी है, जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया था डिसोल्यूशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड इन वाटर, इट इज अ फिजिकल प्रोसेस. बट हमारे बॉडी में ये भी एंजाइम्स की मदद से होता है. देखते हैं किस तरह से, क्या एक्सटेंट पर जो एंजाइम है वो हमारे केमिकल रिएक्शंस का रेट बढ़ा सकते हैं. अगर एंजाइम एब्सेंट होता है, इन द एब्सेंस ऑफ एंजाइम द रेट इज लो.
that is 200 molecules of carbonic acid are formed in 1 hour. Okay, we have not studied that much of enzymes till now, so humko pata nahi hai 200 molecules of carbonic acid in 1 hour ye zyada bada number hai ya chota number hai. So filhal jo book mein likha hai, this number is low, 200 molecules of H2CO3 in 1 hour. Okay, no problem, ye low hai. अभी एंजाइम्स के प्रेजेंस में ये देखते ये नंबर कितना बढ़ जाता है. इफ एंजाइम्स आर प्रेजेंट द रेट इंक्रीजेस 10 मिलियन टाइम्स. नाउ अबाउट 6 लाख मॉलिक्यूल्स आर प्रोड्यूस्ड इन 1 सेकेंड. इमेजिन करो ये फिजिकल प्रोसेस जिसमें डिसोल्यूशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड था जो विदाउट एंजाइम होता तो रेट कितना लो था. 200 मॉलिक्यूल्स थे एक आर में, मतलब 60 मिनट्स में 200 molecules form हुए थे. But with the presence of this enzyme carbonic anhydrase, now the reaction is about 6 lakh molecules in 1 second. ये 1 minute भी नहीं है, ये 1 second है. Which means enzymes के presence से rate of reaction बहुत ज्यादा increase हो जाता है. फिर एक और example दिया है glucose से 2 pyruvic acid बनने का. This is the process of respiration. ओके, द प्रोसेस फ्रॉम ग्लूकोज टू पायरुविक एसिड, इट इज अ 10 स्टेप रिएक्शन जहां पर 10 अलग अलग एंजाइम इसको कैटलाइज करते हैं इस मेटाबॉलिक रिएक्शंस को, जो आप रेस्पिरेशन चैप्टर नंबर 14 में पढ़ोगे. और इसमें वैरायटी ऑफ एंड प्रोडक्ट्स आते हैं, जैसे हमने पहले भी मेटाबॉलिज्म वाले पार्ट में पढ़ा है कि बीट रेस्पिरेशन बीट फोटोसिंथेसिस, इसमें बहुत सारे स्टेप रिएक्शन में अलग अलग मेटाबोलाइट्स फॉर्म होते हैं. And this different metabolites are used somewhere or the other. Pyruvic acid is formed by glucose in a 10-step reaction. If oxygen is present, this will be converted into energy. If it is anaerobic process, तो और या तो lactic acid form होगा, या तो अगर yeast है तो alcohol form होगा. तो the point here is there are different type of enzymatic chemical reaction happening in and around living organism. And they all have certain kind of enzymes, and these enzymes can increase the rate of reaction by up to 10 million times.